आज हम बनाने जा रहे हैं पराठा नूडल्स। एज आप जानते हैं जो हमारे पराठे घर में बच जाते हैं या यूज़ नहीं होते, हम उसको स्ट्रिप्स की तरह काट के नूडल्स की फॉर्म में बना सकते हैं। एंड ये हमारे पास अनियन है, ये कैप्सिकम है, ये टमाटो है, ये कोरिएंडर है एंड ये सॉस है। सो लेट्स गो। सबसे पहले हम जो है ऑयल डालेंगे। जब हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा उसमें हम अनियन डालेंगे। कैप्सिकम डालेंगे। अब इसमें हम टमाटर डालेंगे। और इसको हम थोड़ी देर के लिए सौटे करेंगे। हम इसमें नमक डालेंगे अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट। उसके बाद हम हाफ टी स्पून लाल मिर्च डालेंगे। वन फोर्थ स्पून काली मिर्च डालेंगे। अब इसमें हम जो हमारी कटिंग करे हुए पराठा के नूडल्स हैं वो डालेंगे। इसमें हमारा जो कटिंग करे हुए पराठा के नूडल्स हैं हम वो डालेंगे। फिर उसको हम मिक्स करेंगे। थोड़ी देर तक हम इसको मिक्स करते रहेंगे ताकि ये अब्जॉर्व कर ले। हम इसको अच्छे से मिलाएंगे ताकि फ्लेवर अच्छे से आ जाए हमारे पराठा नूडल्स में प्याज और टमाटर का। उसके बाद हम इसमें गरम मसाला डालेंगे थोड़ा सा। और फिर मिक्स करेंगे। आप जैसे देख सकते हैं कि इसमें कलर आ गया है, तो अब इसमें हम केचप डालेंगे। अकॉर्डिंग टू योर फ्लेवर आप इसमें केचप मिक्स कर सकते हैं। केचप और फिर मिक्स करेंगे। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा कोरिएंडर डालेंगे। And our paratha noodles are ready to eat. Look at the color, it's so good and yummy. Paratha noodles are ready. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी और कौन से सारे टॉपिक्स हैं जो कि आप चाहते हो मैं जाके कवर करूँ। सो यार जब तक के लिए स्टे हैप्पी एंड कीप स्माइलिंग।